गाइस ये है मधुकामनी। इसको अच्छी धूप की ज़रूरत रहती है और ये एक साथ ही मतलब बहुत सारे फूल खिलते हैं और एक साथ ही ख़त्म होते हैं। जब भी खिलते हैं तो एक साथ बहुत सारा झुंड का झुंड होता है। ये देखो, अब इसमें आया है, ये रात में खिलेगा या फिर कल रात में खिलेगा। ये ज़्यादातर में रात में ही खिलता है।